ये हम इसका वायरिंग करके दिखा रहे हैं आपको। मैं यहाँ इस डायग्राम से इसका वायरिंग पता चल जाता है। ये हमने इसका कनेक्शन कर दिया है। अब इसको बोर्ड में लगा कर भी दिखाएंगे। ऑन करना भाई। ये हमारा स्पिन मोटर चल गया। अब इसको हम पैक कर देंगे, वापस दोबारा पैक करके दोबारा चला करके दिखाएंगे।